हेलो दोस्तों, उन लोगों के लिए बड़ी अच्छी खबर आ रही है जिन्होंने CCRS का पहला एग्ज़ाम LDC दिया था और उनका पहला एग्ज़ाम पास हो गया है। उनके लिए टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड खबर निकल कर आ रही है। ये देखिए, टाइपिंग CCRS का टाइपिंग टेस्ट LDC पोस्ट के लिए जो हुआ था, उसके टाइपिंग टेस्ट के लिए जो डेट आई है वो 18 फरवरी से 19 फरवरी 2 दिन इसके LDC के टाइपिंग टेस्ट लिए जाएंगे, जिनके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। आप लोग डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से जाकर अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर डालना है एंड डेट ऑफ बर्थ डालनी है और डाउनलोड टाइपिंग टाइम। अगर आप एप्लीकेशन नंबर भूल गए तो फॉरगेट एप्लीकेशन नंबर करेंगे आप, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंड डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और अपना एप्लीकेशन नंबर निकाल कर फिर से आपको साइट में लौटना होगा और एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। थैंक यू एंड द बेस्ट ऑफ लक फॉर टाइपिंग।